साथ में हर साल कुछ ना कुछ होता है और इस बार भी बाढ़ इतनी तेज आ गई है वहाँ पे, क्योंकि बादल फटने की वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा पानी हो चुका है। बाढ़ इतनी ज़्यादा आ गई है, लोगों के घरों तक में पानी घुस गया है, लोग अपने घर में सेफ नहीं रह पा रहे हैं। तो प्लीज़ हम कुछ नहीं कर सकते, उनके लिए प्रे तो कर सकते हैं, उनके लिए प्रे करिए कि आसाम में जल्दी सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाए। सबसे के जाना कुछ ऐसी लगन इस लम्हे में है, ये लम्हा